Hello friends, in this video we will discuss about what is triangle of auscultation. Triangle of auscultation is a small triangular interval which is present on the back portion of your body. We will understand this through this diagram. हमारी बैक हमारे फ्रंट पोर्शन में डिफरेंट टाइप्स की मसल्स प्रेजेंट होती हैं. हमारे बैक में दो मसल्स होती हैं. एक होती है ट्रेपीजियस मसल और एक होती है लेटिसिमाई डॉर्साई मसल. और भी मसल्स होते हैं लेकिन वो डीप डाउन प्रेजेंट होती है. तो ये दिस वन इज़ द लेटिसिमाई डॉर्साई मसल एंड दिस इज़ द ट्रेपीजियस मसल विच इज़ ट्रेपेजॉइड शेप मसल. ये दोनों साइड में प्रेजेंट होती है, राइट भी और लेफ़्ट साइड में, दोनों साइड पे प्रेजेंट होती है. अब हम ट्रेपीजियस मसल की बात करें तो ट्रेपीजियस मसल जो होती है वो ऑसिपिटल बोन पे जो सुपीरियर न्यूकल लाइंस होती हैं जो स्कल रीजन में प्रेजेंट है, वहाँ से ये ओरिजिनेट करती हैं. यहाँ से ये अटैच होती है यहाँ पे, और C7 C6 स्पाइन पे और थोरैसिक रीजन पे भी स्पाइनल कॉर्ड के यहाँ पे ये अटैच होती है. फिर यहाँ से ये भी अटैच होते हैं. ये तो ओरिजिन और इंसर्शन की बात होती है इनकी ट्रेपीजियस मसल की. ऐसे लेटिसिमाई डॉर्साई हिप बोन पे अटैच होती है जाके, और ये जब ये ऊपर आती है तो ये ह्यूमरस से अटैच होते हैं. यहाँ से ये के ह्यूमरस पे अटैच हो जाती हैं. ये मैंने बनाया स्कैपुला विच इज़ अ बोन विच इज़ प्रेजेंट ऑन द बैक पोर्शन ऑफ योर बॉडी. दिस वन इज़ द स्कैपुला. नाउ we will discuss about what are the walls of the triangle. So what is triangle of auscultation? This black portion is the triangle of auscultation. This is the triangle. This one is a triangle. So this triangle is known as the triangle of auscultation. तो अब हम बात करेंगे कि इस ट्राइंगल की कितनी वॉल्स होती हैं. तो इस ट्राइंगल की 3 वॉल्स होती हैं. एक होती है लेटरल वॉल, एक होती है मीडियल वॉल और एक होती है इन्फीरियर वॉल. सिमिलर टू दिस मीडियल वॉल, लेटरल वॉल एंड द इन्फीरियर वॉल. अब हम इसकी जो लेटरल, मीडियल और इन्फीरियर वॉल है वो किससे बनती हैं. तो हम बात करते हैं पहले मीडियली देखें तो ये जो ट्रेपेजॉइड मसल है, ये ट्रेपेजॉइड मसल के लेटरल बॉर्डर, जो ट्रेपेजॉइड मसल का लेटरल पोर्शन है वो इस ट्राइंगल की मीडियल वॉल को फॉर्म करता है. दिस वन. नाउ वी विल डिस्कस द लेटरल साइड. तो इस ट्राइंगल की जो लेटरल साइड है वो स्कैपुला की मीडियल साइड फॉर्म करती है, मीडियल बॉर्डर फॉर्म करता है. ये जो स्कैपुला है ये इसकी लेटरल वॉल है स्कैपुला की, और ये उसकी मीडियल वॉल है. तो इस ट्राइंगल की जो लेटरल बॉर्डर है वो स्कैपुला की मीडियल वॉल फॉर्म करती है. अब इन्फीरियर पोर्शन बात करें ट्राइंगल का, तो ये जो लेटिसिमाई डॉर्साई मसल है, ये जो लेटिसिमाई डॉर्साई मसल है, इसका जो सुपीरियर बॉर्डर है वो इस ट्राइंगल का इन्फीरियर पोर्शन फॉर्म करता है. दिस वन होल इज़ द लेटिसिमाई डॉर्साई मसल. अब हम बात करते हैं कि ये जो ट्राइंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन है, ये ट्राइंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन एक हॉलो स्पेस है ह्यूमन बॉडी में. ये बैक में प्रेजेंट होती है. ये हॉलो स्पेस है. हॉलो स्पेस का मतलब क्या है कि जब भी डॉक्टर्स डाइसेक्शन करते हैं तो जो सबसे पहले जब स्किन फ्लैप को वो हटाते हैं तो जो सबसे पहले मसल्स दिखती हैं वो ट्रेपीजियस मसल दिखती है, जो सबसे ऊपर प्रेजेंट होती है, और लेटिसिमाई डॉर्साई मसल दिखती है. फिर उनको एक ट्राइंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन भी उनको दिखता है. दिस पोर्शन इज़ अ हॉलो पोर्शन. ये जो एरिया होता है ये किसी भी मसल से कवर नहीं होता. इट इज़ अ ओनली पार्ट ऑफ योर बैक विच इज़ नॉट कवर्ड बाय द बिग मसल्स. तभी तो ये हॉलो है. ऊपर से अगर हम डीप डाउन जाएं तो हम कहाँ पहुँच जाएंगे, क्योंकि कोई मसल नहीं प्रेजेंट, तो हम पहुँच जाएंगे रिब केज की तरफ. पोस्टीरियर पोर्शन ऑफ द रिब केज पे हम पहुँच जाएंगे. तो अब हम यहाँ पे देखो वॉल्स ऑफ ट्राइंगल. मीडियली देखे जाए तो लेटरल बॉर्डर ऑफ द ट्रेपीजियस मसल. इन लेटरली देखें
तो मीडियल बॉर्डर ऑफ योर स्कैपुला एंड इन्फीरियरली अपर बॉर्डर ऑफ द लेटिसिमाई डोर्साई। अब हम बात करेंगे इसके फ्लोर के बारे में। ये जो ट्राइंगल है, दिस ट्राइंगल डीप डाउन जाएँ तो इसके जो फ्लोर है उसमें क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो अगर हम डीप डाउन जाएँ, क्योंकि हॉलो है, डीप डाउन जाएँ तो हम पहुँचेंगे बोन्स पे, क्योंकि कोई मसल बीच में आती नहीं है। तो बोन्स पे पहुँचेंगे तो हमें रिब्स मिलेंगी वहाँ पे। जो रिब्स होती हैं, जोन सी रिब हमें इस ट्राइंगल से दिखेगी वो होती है 6th और 7th रिब, 6th एंड 7th रिब एंड द 6th इंटरकोस्टल स्पेस हमें इस ट्राइंगल से डीप डाउन दिखेंगी। तो ये हमारी बनाती है फ्लोर ऑफ द ट्रायंगल। और रोम्बॉइड मेजर मसल एक छोटी सी मसल होती है जो डीप डाउन नीचे से साइड से जा रही होती है इस ट्रायंगल के। तो रोम्बॉइड मेजर फ्लोर पे प्रेजेंट होती है इसके, और इसके ऊपर कोई भी मसल कवर नहीं करती इस ट्रायंगल को। ओके, इट इज़ द ओनली पार्ट ऑफ योर बैक विच इज़ नॉट कवर्ड बाय द बिग मसल्स। अब हम बात करेंगे इसकी यूज़फुलनेस की, कि ये किसके लिए यूज़ होता है। इट इज़ यूज़फुल इन द पल्मोनरी ऑस्कल्टेशन। किस लिए यूज़ है ये? पल्मोनरी ऑस्कल्टेशन में काम आता है ये। पहले तो हम बात करेंगे ऑस्कल्टेशन का मतलब क्या होता है। ऑस्कल्टेशन का मतलब ये होता है कि द एक्शन ऑफ लिसनिंग द साउंड्स with the help of a stethoscope of heart, lung and other organs ड्यूरिंग अ मेडिकल एग्ज़ामिनेशन। जब भी डॉक्टर्स मेडिकल एग्ज़ामिनेशन करते हैं तो वो हमारे बैक पे स्टेथोस्कोप लगा के देखते हैं। तो जिस पोर्शन पे वो स्टेथोस्कोप लगा के देखते हैं उसे वो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन कहलाता है, उसको हम ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन कहते हैं। तो इट इज़ यूज़फुल इन द पल्मोनरी ऑस्कल्टेशन। तो ऑस्कल्टेशन का मतलब ये होता है कि स्टेथोस्कोप से आवाज़ सुनना, कि हमारे रेस्पिरेशन की आवाज़ क्या आ रही है, अंदर से क्या ऑडिबल है वो। तो डॉक्टर्स वहाँ पे स्टेथोस्कोप पीछे लगा के देखते हैं हमारे रेस्पिरेशन को और सुनने के लिए कि हमारी चेस्ट में क्या आवाज़, क्या साउंड्स आ रही हैं। जैसे किसी को कफ हो जाता है तो डॉक्टर पीछे स्टेथोस्कोप लगा के देखते हैं। So, respiratory sounds of the apex of the lower lobe heard through a stethoscope are better heard over this triangle on each side. इस ट्राइंगल के पोर्शन में अगर लगाते हैं स्टेथोस्कोप तो ईज़िली हमें साउंड्स मिलती हैं। ईज़िली साउंड्स क्यों मिलती हैं हमें? क्योंकि ये जो ट्राइंगल है ये हॉलो है, कोई भी मसल नहीं प्रेजेंट। तो जो पोस्टीरियर थोरासिक वॉल है हमारी, जो पोस्टीरियर प्रेजेंट है, उस पोस्टीरियर थोरासिक वॉल वो स्किन से बहुत क्लोज होगी, क्योंकि बीच में कोई स्ट्रक्चर्स नहीं आ रहे, इस स्पेस में कोई स्ट्रक्चर नहीं आ रहे। तो हमारे रिब के अंदर लंग्स होते हैं, तो लंग्स की जो रेस्पिरेशन की साउंड होती है वो ईज़िली हमें सुनाई देती है इस एरिया में। जिससे कि क्या होता है कि कोई भी लंग डिजीज़ है, किसी को कफ है, तो डॉक्टर ईज़िली उसको एग्ज़ामिन कर पाते हैं। तो इसके बारे में ये जो ट्राइंगल होता है ना, ये दोनों साइड पे प्रेजेंट होता है। इट इज़ प्रेजेंट ऑन द बोथ साइड ऑफ योर बॉडी। सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड कि ऐसा क्यों होता है कि यही जो ट्राइंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन है ये यहीं पे क्यों डॉक्टर लगाते हैं। क्योंकि ड्यू टू रिलेटिव थिनिंग ऑफ द मस्कुलेचर ऑफ द बैक इन ट्राइंगल, द पोस्टीरियर thoracic wall is closer to the skin surface, making the respiratory sounds more audible clearly with a stethoscope. Do like, share and subscribe.